कह रही थी कि उसे बदन दर्द है। आज मुझे लगा था मैं आसानी से जीतूंगा। पेश है वॉल्ट्रल इमल्जल, दूसरी क्रीम या जेल के मुकाबले इसका ट्रिपल एक्शन फॉर्मूला जल्द में तेजी से समाए, गहराई तक जाए, दर्द, सूजन और सोजिश को कम करे। वॉल्ट्रल इमल्जल करे दर्द का पूरा इलाज। तमाम दवाएं बच्चों की भांति दूर रखें, अगर ज्यादा खराब हो तो डॉक्टर से रजू करें। खुराक लेबल पर दी गई हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल करें। अब मौसम्बी जैसा ताजगी भरा रसीला मजा एंजॉय करें हर मौसम में। टैंग मौसम्बी। यश को मस्ती में डूब के लहू से नहा के आए हैं, ये अपने सीने पे शुजात के कई फूल सजा के आए हैं। इनकी हिम्मत को देख दुश्मन को खौफ आता है, इनके हाथों में ही फतह का अलम लहराता है। ये फर्जंदाने वतन हमें सांसे उधार देते हैं। Thank you.
زون نے یہ جہاں کیا ہے پیدا، صلہ شہید کیا ہے تب و تاب جاودانہ. میجر عزیز بھٹی شہید کے بارے میں بک ہے، وہ پڑھ رہا. میجر راجہ عزیز بھٹی کی شہادت کے بارے میں تو سب جانتے ہیں، تم اس میں کیا تلاش کر رہے ہو؟ وہ تو ٹھیک ہے، لیکن یار کیا شہادت محض اتفاقاً کسی کے حصے میں آ جاتی ہے؟ What do you mean یار؟ War is not an incident. I agree, war is not an incident. لیکن یوں ہی کسی کو اگر دشمن کی کسی ایس پی کا گولا لگ جائے اور موت واقعہ ہو جائے تو کیا یہ شہادت ہوگی؟ یہ شہادت کسی اعلیٰ مقام کا نام ہے جو شاید ہر کسی کے حصے میں یوں آتے جاتے اتنی آسانی سے نہیں آ جاتا. یہ سب اللہ کے ہاتھ میں ہے، وہ جسے چاہے منتخب کر لے. لیکن اللہ ایسے ہی کسی کو چن لیتا ہے؟ نہیں، اس میں بھی کوئی اس کی حکمت ہوگی. تو یہی حکمت تو میں تلاش کر رہا ہوں کہ آخر عزیز بھٹی شہید کے اس عظیم کارنامے کے پیچھے ان کی کیسی شخصیت تھی. سوڈی بوائے، دیکھو تمہیں سارڈ آف آنر ملی ہے، میجر راجہ عزیز بھٹی کو بھی سارڈ آف آنر ملی تھی جو کہ ان کو لیاقت علی خان نے خود اپنے ہاتھ سے دی تھی. یس، اٹس ا کوئنسیڈنس، یہ ایک اتفاقی بات ضرور ہے. اچھا تم کتنا جان پائے ان کے بارے میں؟ یار وہ ایک بہت بڑی شخصیت ہے جن کے شاید ان گنت کوشے ابھی تک ہماری نظروں سے چھپے ہوئے ہیں. مثلاً ان کی ڈائری میں لکھی ہوئی ان کی یہ پسندیدہ غزل دیکھو، کیسی معنی خیز غزل ہے. اے جذبہ دل گر میں چاہوں ہر چیز مقابل لا جائے. بچے ابھی اٹھے نہیں؟ اٹھا دیتی ہوں. اخبار کے بغیر مزہ نہیں آتا چائے کا. آپ کو تو پتا ہے یہاں اخبار ذرا دیر سے پہنچتی ہے. وہ جرمن پوئٹری والی کتاب ہی دے دو. وہ تو رات آپ پڑھتے پڑھتے سو گئے تھے. یہ رہی، بس اس میں ہے کیا؟ دوسری جنگ عظیم کے بعد جرمن شاعروں نے جو کچھ دیکھا وہ لکھ دیا اس میں. آپ بھی تو کچھ لکھتے رہتے ہیں. میں شاعر تو نہیں، بس ایسے ہی دوسروں کی اچھی اچھی باتیں ڈائری میں نوٹ کر لیا کرتا ہوں. البتہ جس زمانے میں تھنڈر بولٹ ایڈٹ کیا کرتا تھا نا، اس زمانے میں کچھ لکھ لیتا تھا. اب بیٹا، بیٹی آئی نا، وہ تمہارے بابو جی کہہ رہے تھے کہ تمہاری تبدیلی لاہور میں ہو رہی ہے. میری یونٹ والے چاہتے ہیں کہ میں لاہور اپنی یونٹ میں واپس آ جاؤں، اور میری بھی یہی خواہش ہے. لاہور بڑا سونا شہر ہے، مجھے بہت پسند. بیجی آپ ہمارے ساتھ چلیں گی؟ کیسے جا سکتی ہوں؟ میں آپ کو کچھ دنوں کے لیے لے جاؤں گا.
तुम्हारे बाबूजी भी साथ जाएंगे? हाँ हाँ, हम सब जाएंगे। तुमने आज तलावत नहीं की? बेजी, मैं आजकल जर्मन जुबान में कुरान मजीद का तर्जुमा पढ़ रहा हूँ। ये जर्मन तो मुसलमान नहीं होते, मगर जानते तो हैं। मैं आपके लिए नाश्ता बना के लाती हूँ। बेटा तू बैठ, आज मैं बनाती, मेरे हाथ के पराठे इसको बहुत पसंद है। मैं जरा जफर को खत लिख लूं। जफर? हाँ मियां। गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग। तुम्हारे फादर का खत आया है? जी सर। मुझे भी आया है, तुम्हारी रिपोर्ट मांगी है। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। उनको तुम्हारी बहुत फिक्र है। तुम्हारी तैयारी कैसी है? सर पूरी तैयारी है। वो तुम्हारे रिजल्ट से सेटिस्फाइड नहीं थे? सर मुझे पता है सर, वो मेरे बारे में बहुत फिक्रमंद रहती हैं। मैं पहले से ज़्यादा मेहनत कर रहा हूँ। गुड, यू कैन गो नाउ। थैंक यू सर। अब्बू, ये इतने सारे फूल कहाँ से आ जाते हैं? ये जमीन के अंदर छुपे हुए होते हैं। तो फिर ये हर जगह क्यों नहीं होते? बेटे, सिर्फ वो जमीन फूल देती है जिससे प्यार किया जाए। अब्बू, ये जमीन से प्यार कैसे करते हैं? जमीन से प्यार कैसे करते? ते एक तो इस तरह, जैसे मैं जमीन को थपकियां दे रहा हूँ, आप इसे पानी पिला रहे हो। और एक बात याद रखो, जमीन पे कभी अकड़ के गुरूर के साथ नहीं चलना चाहिए, इस पे हमेशा प्यार से कदम रखना चाहिए। प्लीज बेटे, इस जगह पर तुम्हारा बहुत दिल लगता है। बेजी, जमीन का ये टुकड़ा मुझे अपनी जन्नत लगता है। बेटे, मैं भी जब इस जमीन के फूलों को देखती हूँ तो तुम सबकी शक्लें मेरी आंखों में घूमने लग जाती हैं। सर, फायरिंग कंपटीशन है 5th ऑफ नेक्स्ट मंथ, इंशाल्लाह वी विल विन सर। अस्सलाम वालेकुम। ओह, व्हाट अ सरप्राइज। हेलो शफकत सर, हाउ आर यू? फाइन सर। मुनीर, कैसे हैं आप? फाइन सर, थैंक यू सर। ठीक हैं? आई एम बेटर सर। मैं लादिया आया हुआ था, मैंने कहा आपसे मिलता जाऊं। बहुत अच्छा किया सर, आपसे भी मिलने को बहुत दिल चाह रहा। थैंक यू सर। क्वेटा में दिन कैसे गुजर रहे हैं सर? वेरी प्लेजेंट, आप लोगों को बहुत याद करता रहा। यूनिट वापस कब आ रहे हैं सर? देखें अब कब और कहां पोस्टिंग होती है। सर, मैं ये बंगश से फोन पर बात हो रही थी, सुना है आजकल आप बंगला सीख रहे हैं। वैसे ये मेरा शौक है, लेकिन बंगाली तो हमारी अपनी जुबान है, जरूर सीखनी चाहिए। सर वैसे आपको सबसे अच्छी जुबान कौन सी लगती है? सबसे अच्छी जुबान तो अपनी मादरी जुबान होती है। Sure. मैं जब कनाडा में था ना, तो एक दिन मुझे वहां अपना एक पटवारी ग्राही मिल गया। उसने मुझे पकड़ लिया, कहने लगा, राजा साहब मैं बहु उदास हाँ, मिकी अपनी बोली सुनाओ। राजा साहब परदेस इच बंदा कखो कखो वैना है, ते मिकी कर बहु याद आना है। सर फिर तो खूब गपशप लगी होगी। हाँ, मैं उसे अपने साथ होटल ले गया, फिर वहां खूब जी भर के बातें हैं। इसी तरह जब मैं जर्मनी में गया ना, तो वहां मुझे एक मुल्तान का बंदा मिल गया। वाह, वो तो बहुत मीठी जुबान बोलता। हाँ, उसने मुझे पकड़ लिया, कहता है, राजा साहब साड़ी कोई जिंदगानी है, परदेस इश्ताना नहीं याद आनी। सर ये तो बड़ी इंटरेस्टिंग हॉबी हुई सर। वाकई ज़बानें इंसानों को समझने के लिए बहुत मजबूत हवाला होती हैं। ओ यस, ज़बानें होती सारी मुश्किल हैं, लेकिन अगर शौक हो तो आसान हो जाती हैं। अलबत्ता एक जुबान बहुत मुश्किल होती है। सर वो कौन सी जुबान? दुश्मन की जुबान, और उसे जवाब देने के लिए जुर्रत और बहादुरी की जुबान सीखनी पड़ती है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है भाई नजीर? तशरीफ रखें।
آپ کب آئے؟ وہ دراصل میری پیکنگ میں پوسٹنگ ہو گئی ہے نا، اس لیے آپ لوگوں سے اور اجازت لینے کے لیے آیا. یہ تو بہت اچھی خبر ہے بھائی نذیر، وہاں جا کے چینی زبان ضرور سیکھنا. ویسے مجھے آتی ہے. ویسے مجھے بھی تھوڑی تھوڑی آتی ہے. عزیز بیٹا، تم ہی اپنی ماں کو سمجھاؤ، یہ تمہاری بات مان لیتی ہے. اسے کہو کہ نذیر کو چائنا جانے کی اجازت دے دے. بیجی، یہ بھائی نذیر کے لیے بہت اچھا موقع ہے، انہیں جانے کی اجازت دے دیجیے. کیسے جانے دی، میرا دل نہیں مانتا. بیجی، اب دنیا ایک ہو چکی ہے، آدمی جہاں پاؤں رکھتا ہے وہ جگہ اس کی ہو جاتی ہے. اچھا، تم ضرور جاؤ بیٹا، ہماری دعائیں تمہارے ساتھ ہیں. جی اچھا بھائی، بس جا رہے؟ ہاں بھائی، ابھی جانا ہے اور جا کر تیاری بھی کرنی ہے. اچھا، بیجی سے دعائیں لیں. اللہ تمہارا نکے بعد جاؤ. خدا حافظ. آو بیٹا، اللہ تجھے اپنی امان میں رکھے. اور کچھ رکھنا ہو تو بتا دیں. بس جو کچھ لے کے آیا تھا وہی لے کے جاؤں گا. میں نے ظفر کے لیے پنجیری بنائی ہے، لیتے جائیں گے آپ؟ ارے بابا، وہ ایک بہت اچھے ہاسٹل میں ہے، اسے ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہوتی. مجھے پتا ہے، اسے بہت پسند ہے. اچھا آپ مجھے یہ بتائیے، آپ کی نئی پوسٹنگ کب ہو رہی ہے؟ میرا خیال ہے ہمیں نئی پوسٹنگ جلد ہی مل جائے گی. آپ صبح جلدی چلے جائیں گے؟ ہاں، سویرے جانا اچھا ہے، بچے اٹھ گئے تو پھر مشکل ہو جائے گی. آپ بچوں سے زیادہ لاڈ پیار نہ کیا کریں، بات بات پہ آپ کو یاد کرتے ہیں. وہ ایک سپاہی کے بچے ہیں، انہیں تو پہاڑ ہونا چاہیے. السلام علیکم ابو. وعلیکم السلام. کیا حال ہے بیٹے، ٹھیک ہو؟ ٹھیک. بیٹھو. کیسی جا رہی ہیں تمہاری اسٹڈیز؟ بہت اچھی ابو. تمہارے پرنسپل فادر گاڈفری نے تمہاری رپورٹ بھیجی ہے، اچھی ہے. لیکن امتحان میں اچھے نمبر لینے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ تربیت کے تمام مراحل. اچھا، تو فیملی کا کوئی پروگرام ہے لانے کا؟ جی سر. سر جو ہی اکوموڈیشن ملتی ہے فیملی ادھر شفٹ ہو جائے گی. تو کیسا رہا اسٹے وہاں کا، انفینٹ اسکول کا؟ سر اٹ واز کوائٹ پلیزنٹ، ویری ریوارڈنگ. چلو ہم کوشش کریں گے کہ آپ کے انفینٹ اسکول کے تجربے سے فائدہ اٹھائیں. سر آئی ایم گلیڈ یو آر بیک ان یور پیرنٹ بٹالین. سر میری بھی یہ خواہش تھی کہ میں اپنی بٹالین میں واپس آ جاؤں. بھائی آپ کی اپنی پیرنٹ یونٹ ہے، آپ کا حق بنتا ہے، اور چونکہ پیرنٹ ہے تو اس لیے اب آپ کو مسئلہ نہیں ہونا چاہیے سیٹلنگ ڈاؤن کے لیے. سر ٹھیک ہے نا؟ اور کوئی پرابلم تو نہیں ہے؟ نو سر. کسی قسم کا نہیں؟ شیور؟ شیور سر. اوکے، تھینک یو، بیسٹ آف لک. ارشد. جی سر. ذرا دھیان سے سامان اتارنا. یہ تو دوسری جنگ عظیم کی یادگار معلوم ہوتا ہے. شکر کرو لاہور میں گھر مل گیا. آپ نے ایسے ہی راول پنڈی میں گھر بنوایا اور اسے مکمل کرنے کے لیے اتنی اچھی کار بیچ دی، کینیڈا کی یادگار تھی. لادیاں سے نکلنے کو جی نہیں چاہا. اور اتنے کم کرائے پہ دے رکھا ہے. بابا اپنا دوست ہے، کیسے کہہ دوں کہ کرایہ بڑھا دوں. ویسے کوشش کریں کوئی اچھی جگہ مل جائے. اب دوسرا گھر ملنے تک تو یہاں کچھ دیر رہنا ہی ہوگا. اچھا یہاں رہنا ہے نا تو انشورنس کروا لیں سب کی. انشورنس کرا لیں؟ اللہ مالک ہے، موت سے نہیں ڈرا کرتے، موت تو خود زندگی کی حفاظت کرتی ہے. Thank you.
जैसा कि आप जानते हैं हमारा यहाँ आने का जो मकसद है वो ये है कि हम बेहतर से बेहतर तरीके से वाटरमैनशिप की ट्रेनिंग हासिल करें। ट्रेनिंग हम हासिल करते हैं इसलिए ताकि मैदान जंग में हम बेहतर से बेहतर कारकर्दगी का मुजाहरा कर सकें। अच्छी ट्रेनिंग का मकसद अपने आप को तैयार करने के अलावा अपनी पलटन का नाम ऊंचा करना भी होता है। जितनी अच्छी ट्रेनिंग होगी उतनी ही बुलंदी पलटन को मिलेगी। बेहतर कारकर्दगी करोगे पूरा इंटरेस्ट लोगे पाकिस्तान पाकिस्तान पाक फौज। नहर को आप तैर कर उबूर करेंगे किनारे पर पहुंचेंगे वहां दुश्मनों के मोर्चों पर कब्जा करने के बाद आप आगे एडवांस करेंगे और नाली के पास अपनी पोजीशनें संभाल लेंगे। बात है सर मुझे नहर से डर लगता है। पानी से डरते हो? जी सर डर। ये इतने इंतजामात इसीलिए हैं कि ये तुम्हें बचाएं फिर भी डरते हो? सर मैंने पहली बार सर ट्रैफिक किया है। तुम्हारा डर उतार दें फिर। हवलदार मेजर सर डर उतार उधर बशीर इधर आओ डबल शाबाश जल्दी आओ कुरेस को। जी सफर तेरा अंजाम कहने एक नसीब दे कोल करे से मैंने छोड़ के यार कया अकदर वल सो सोना सा बोला ओ वतन साडे गरीबां दे कटण वल सो। मेजर अजीज पट्टी साहब जवानों के पुरजोर इसरार पर मेजर अजीज पट्टी साहब से दरख्वास्त करते हैं कि वो स्टेज पर तशरीफ लाकर माउथ हार्गन से कोई धुन पेश करें। Thank you.
मलिक साहब तो बहुत खुश हैं, आपको नया मकान मिल गया। मेजर साहब ने तो कहा था मलिक साहब से कि आप ये मकान ले लीजिए। नहीं नहीं भाभी, ऐसा कैसे हो सकता है, आपको तो ज्यादा प्रॉब्लम थी ना। आपने कुछ लिया नहीं? आप ले? मैंने बस बहुत ले लिया। आप ये बताइए, इकबाल का क्या हाल है? इकबाल बिल्कुल ठीक ठाक, सोया हुआ है वो। अच्छा, बुखार उतर गया? हाँ। अच्छा, मैं चलती हूँ अब, मुझे असल में किचन का सारा काम। नहीं नहीं, आप अभी तो आई हैं। नहीं, इस तरह आया ना कि मैंने सारा घर का काम छोड़ के मैं आई थी, बस पूछने आई थी खास तौर। नहीं, मेरा मतलब है आप कुछ खाना वाना खा के जाइए। नहीं, मैं आऊंगी किसी दिन, आप अब जरूर आइए। जी मैं जरूर, मेरे साहब के साथ जरूर आना। अच्छा जी, खुदा हाफिज़। हाँ दिलशाद, क्या कंपनी आगे की? सर माइंस आगे भेज दी गई हैं। अच्छा, और जैसा कि आपने कहा था फॉर्ड कंपनी से गर्म खाना दिया जा रहा है। अच्छा, एनीथिंग एल्स? सर आई होप आपको पता होगा मेजर भट्टी के यहाँ बैठा हुआ है। कब? सर उसे तो एक हफ्ता हो चुका है। अच्छा, मुझे नहीं बताया। आई थॉट यू न्यू इट। नहीं नहीं। भट्टी क्या हाल है? फाइन सर। सुना आपके यहाँ बैठा हुआ है भाई, मुबारक हो। थैंक यू सर। तो मिठाई किधर है? सर जल्दी आ रही है। छुट्टी नहीं गए? नहीं सर, ये रन ऑफ कश का प्रॉब्लम जरा सेटल हो जाए तो फिर चला जाऊंगा। इसमें तो पता नहीं कितना टाइम लगे अभी, मेरे ख्याल है आप एक घर का चक्कर लगाई है। राइट सर। नेकमन सर। यस। सलाम अलैकुम सर। वालेकुम सलाम। डू यू नो व्हाई आई हैव कॉल्ड यू? Yes, sir. No, sir. You issued a check to the mess. Sir. That is bounced back. Sir, darasal, I'm sorry, sir. It's a very serious offense. You can be court-martialed. Sir. आपको मालूम है फौज में आला किरदार और moral values को कितनी अहमियत दी जाती है? Sir, I know that, sir. Sir, darasal, पिछले महीने गेस्ट काफी आ गए थे, इसलिए खर्चा काफी हो गया। Eight later, I made the payment. I'm thankful, sir. I'm grateful, sir. Be careful in future. Sir, आइंदा आपको शिकायत का मौका नहीं मिलेगा सर। You may go now. अस्सलाम वालेकुम सर। मैंने कहा मेरा बच्चों से मिलने को बड़ा दिल कर रहा है, और खासकर नए आने वाले पोते से। तो जाके मिल आओ ना, लाहौर कौन सा दूर है। अरे हम खुद न चले जाए, अब तो सुना है उनको नया मकान भी मिल गया है। बच्चे यहाँ आके ज्यादा खुश होते। हाँ ये तो ठीक है। अस्सलाम वालेकुम अब्बा जी। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम, मेरा बेटा आ गया। जी तेरा बड़ी लंबी उम्र है, बहुत याद कर रहे। बहुत याद कर रहे, सब याद कर रहे। बेजी आप मुझे और बच्चों को अगर इतना ही याद करते हैं तो मेरे साथ लाहौर क्यों नहीं चले जाते? बस बेटा, तेरी माँ ये घर छोड़ने पर बिल्कुल तैयार नहीं है। इसमें सबकी खुशबू बसी हुई है, मैं कैसे छोड़ दूँ? बेजी अब तो घर भी नया मिल गया है। यहाँ तेरे हाथ के फूल खिले हैं, देखती हूँ तो सब सामने आ जाते हैं। बेजी ये मिठाई लाया हूँ आपके लिए, आपको याद है चंद रोज पहले मेरी सालगिरह थी? हाँ हाँ पता है, उस रोज हमने तुम्हें बहुत याद किया। छुट्टियां थी तो सबको ले आते। बेजी छुट्टियां हैं तो सही, लेकिन किसी भी वक्त मंसूख हो सकती हैं। हाँ हाँ बेटा ठीक कहते हो, आजकल सरहदों पे हालात ठीक नहीं है। बेजी लेकिन घबराने की कोई बात नहीं। मैं तुम्हारे लिए खाना लाती हूँ। नहीं मैं कुछ नहीं खाऊंगा, मैं तो बस आपकी दुआएं लेने आया था और जरा अपने फूलों को देखने। फूल तो ऐसे खिले हैं कि कभी खिले ना थे। मैं जरा देख लूं।
میرے بچوں پہ. یا اللہ یا اللہ یا اللہ میرے بچوں کو بیٹے تم ابھی تک جاگ رہے ہو. کہتے ہیں نا آدھی رات کی دعاؤں میں بہت اثر ہوتا ہے. دعائیں آسمانوں پر بہت جلد قبول ہو جاتی ہیں. یہ تو دعا دعا پر منحصر ہے بیٹا. تمہیں کیسی دعا چاہیے؟ مجھے تو آپ کی خدمت کا موقع ہی نہیں ملتا. تھوڑے سے دنوں کے لیے آتا ہوں چھٹی. مجھے خدمت کی ضرورت ہوگی تو میں خود تیرے پاس چلی آؤں گی. آپ مجھے کوئی ایسی دعا دیں. کیسی دعا دیں؟ سب کچھ تو ہے میرے پاس. اچھا ایسے کریں جو چیز میرے پاس نہیں ہے نا میرے لیے اس کی دعا کریں. کون سی شے تمہارے پاس نہیں؟ یہ تو مجھے بھی پتا نہیں ہے میرے پاس کیا نہیں ہے. اچھا یوں کریں جو آپ کے دل میں تمنا ہے نا میرے لیے میرے لیے اس کی دعا کریں. میری تمنا کا نہ پوچھنا یہ اللہ جانتا ہے. ایک ماں اپنے سپاہی بیٹے کے لیے کون سی دعا مانگ سکتی ہے یہ تم جانتے ہو. بی جی وہ میری قسمت میں کہاں. بیٹا میں نے تمہیں کئی بار مسکراتے ہو دیکھا. السلام علیکم ابو. وعلیکم السلام. بیٹے تم کب آئے؟ ابو جی کل جب آپ لادیاں گئے تھے تب میں آ گیا تھا. اچھا اور ٹھیک ہو؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں جی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے. بیجی اور ابا جی کیسے ہیں؟ بالکل ٹھیک ہیں. تمہیں پیار کہہ رہے تھے. اچھا اور کیا خیر خبر ہے؟ کوئی خاص نہیں وہ کچھ لوگ آئے تھے. کون لوگ؟ وہ ہمارا راولپنڈی والا مکان کرائے پہ لینا چاہتے. لیکن وہ تو تمہیں معلوم ہے ایک دوست کو کرائے پر دے رکھا ہے. ہاں لیکن. لیکن جس نے ہمارے مکان کو اپنا گھر بنا لیا ہے اسے کیسے نکال دوں؟ وہ کرایہ زیادہ دینا چاہتے ہیں. یہ دولت کیا چیز ہے؟ اصل دولت تو ایمانداری ہے محبت ہے نیکی ہے. اب تم خود سوچو اس گھر میں اس نے اپنی اور بچوں کی تصویریں لگا لی ہوں گی. اس کی بیٹی اپنی گڑیا اس گھر کے کسی کونے میں رکھتی ہوگی. وہ میٹھی نیند سوتا ہوگا. اب تھوڑے سے پیسوں کے لیے اسے گھر سے نکال دوں؟ ہاں میں نے بھی ان سے یہی کہا تھا لیکن آپ کو بتانا ضروری تھا. ہاں مجھے معلوم ہے. آخر ہم دونوں نے مل کر ایک ایک روپیہ اور ایک ایک اینٹ جمع کر کے مکان بنایا. فوجی کی زندگی میں مکان بدلتے رہتے ہیں. ہمیں تو یہ بھی پتا نہیں کہ ہمارا اصل گھر کہاں ہے. فوجی تو لمبے سفر کا مسافر ہوتا ہے. گھر لوٹ کے آنا اس کے مقدر میں ہے بھی کہ نہیں یہ تو بس اللہ جانتا ہے. بیک صاحب آج بھٹی صاحب آئے تھے. کون سے بھٹی صاحب؟ یار میجر عزیز بھٹی. سر بھٹی صاحب تو کافی دنوں سے نہیں آئے. اچھا اچھا وہ کتاب واپس آئی؟ کون سی کتاب؟ یار چارج ٹو گلوری. وہ کتاب بھٹی صاحب کے پاس ہے سر. السلام علیکم. بلکہ بہت ہی پہنچے ہوئے ہیں سر. بس آپ ہی کا انتظار کر رہے تھے. ایکسکیوز می. شیور سر. یہ کتابیں لے لیجیے اور مزید میں بھی کچھ دیکھتا ہوں. سر دیر سے کتابیں واپس کرنے پر
आपके जिम्मे 5 रुपए जुर्माना है। जुर्माना? अच्छा, ये जाब्ते हर जगह ठीक नहीं होते। सर आखिर सिस्टम चलाने के लिए कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस तो फॉलो करने होते हैं। ठीक है, लेकिन ये किताबें पढ़ने पे क्या जाब्ता? इनको तो मेरा शुक्रगुजार होना चाहिए कि मैं इन किताबों से इस्तेफादा करता हूँ, वरना तो फिर दीमक नहीं पढ़ना इन किताबों को। सर 5 रुपए की तो बात है। नहीं नहीं नहीं, बात 5 रुपए की नहीं, बात उसूल की है। ये बातें उस वक्त अच्छी लगती हैं जब पढ़ने वाले बहुत ज्यादा हों और किताबें कम, लेकिन यहाँ तो सूरत हाल ही मुख्तलिफ है। अलमारियों की अलमारियां भरी पड़ी हैं, पढ़ने वाला ही नहीं मिलता। उस पर अगर मेजर अजीज भट्टी 2 दिन लेट हो जाए तो जुर्माना लग जाता। सर कोई बात नहीं, आप सर। नहीं नहीं, आप लें, आप ये 5 रुपए जरूर लें। सर जस्ट फॉरगेट इट, आए बैठते हैं। जुल्फी, जीनत, रफीक, चलो बेटे चाय पियो। अम्मी अभी पी लेते हैं, ठंडी हो जाएगी, थोड़ा सा खेल लें। मुझे भी पी लेते हैं, बाद में खेल लेना, आओ उठो आके खेलना। तो फिर तुमने चाय नहीं पीनी? अम्मी बस ये रिसाला पढ़ लूं। ठंडी हो जाएगी, बाद में इसको पढ़ लेना, आओ उठो। देवन साहब, मेरे साहब के लिए यूनिट से लेटर। क्या है? अम्मी है तो ऑफिशियल लेटर, लेकिन इमीडिएट लिखा है। सर ये हमारे आसपास क्या हो रहा है? भाई मैं आजकल छुट्टी पे हूं। सर आई एम नॉट जोकिंग, बहुत सीरियस हूं। हाँ बात वाकई संजीदा है। अच्छा पहले आप बताएं, हाउ डू यू सी द सिचुएशन? सर दुश्मन पूरी तैयारी में और हमें उकसाने की कोशिश भी कर रहे हैं। सो व्हाट, अगर हमने रिएक्ट ना किया तो ठंडा पड़ जाएगा, लेकिन हमले की जरूरत नहीं करेगा। मेरा ख्याल कुछ और है, वो हम पे हमला जरूर करेगा। लेकिन वो क्यों सर? इसलिए कि दुश्मन के अंदरूनी हालात और वाकयात कुछ इस किस्म के हैं कि वो अटैक करना चाहता है। हालांकि उसमें हिम्मत और ताकत नहीं है, लेकिन रन ऑफ कच्छ में उसे इतनी जबरदस्त शिकस्त हुई है कि उस पर बड़ा दबाव है। उधर शास्त्री कह रहा है कि हम अपनी मर्जी का महाज खोलेंगे। और मुंह मुबारक के वाकये को देख लें सर, इसने कश्मीर के इंटरनल सिचुएशन और खराब कर दी। असल में नागालैंड और वायलेशन ऑफ सुपीरियर अथॉरिटी की वजह से दुश्मन बहुत परेशान है और ऐसे ही हालात हमारे मुल्क में पैदा करना चाह रहा है, लेकिन इसमें वो नाकाम हुआ है। इस खिफत को मिटाने के लिए एनिमी विल अटैक। यकीनन दुश्मन खासा बेसूल किस्म। माजी में भी दुश्मन ने बैन अल-अक़वामी कवानीन की पाबंदी काम ही की है। सर अगर हम पर हमला हुआ तो क्या हम उसे जवाब दे सकेंगे? जवाब? मुंह तोड़ जवाब देंगे, इसलिए कि दुश्मन के पास तनख्वाहदार फौज है जो मुलाजमत करती, जबकि हमारे जवान जज्बे और फर्ज को ही मुलाजमत समझते। बेशक ये फर्क दोनों तरफ की फौज में काफी वाज है। फौज तादाद से नहीं बनती, इस्तेदाद से बनती। लेकिन सर इसकी आजमाइश अभी होना बाकी है। बेशफकत, मार्क माई वर्ड्स, अगर जंग हुई तो नक्शों और प्लानों की मदद से नहीं होगी, अल्लाह की मदद से होगी। अस्सलामुअलैकुम बुक्स। वो आपका लेटर आया है। क्या है? छुट्टी मंसूख हो गई है। मुझे पहले ही अंदाजा था। वो कैसे? हालात अच्छे नहीं ना। नादिर जी सर, मेरी वर्दी अभी तैयार कर दो, सुबह मैंने ड्यूटी पे जाना है। ठीक है सर। अब्बू अब क्या जंग होगी? हाँ बेटे जंग हो भी सकती है। फिर तो बड़ा मजा आएगा। ये अभी तक जंग को बच्चों का खेल ही समझता है। जंग बच्चों का खेल तो नहीं होती ना।
अबू अगर जंग हुई ना तो बुजरे ना दिखाना बल्कि बहादुरी से लड़ना। लाहौर सर, लाहौर पर हमारे अटैक का प्लान आपके सामने है। हमारा इन्फेंट्री डिवीजन लाहौर पर एक फ्रंटल अटैक करेगा थ्रू एचओगेल। हमारी इंटेलिजेंस रिपोर्ट के मुताबिक दुश्मन की कोई फौज हमारे रास्ते में नहीं आएगी। वी विल फेस नो रेजिस्टेंस। इट विल बी अ होम रन सर, अ होम रन। एचओगेल क्रॉस करके हम लाहौर में दाखिल होंगे। जीटी रोड पर पहुंचकर हम शालामार गार्डन क्रॉस करेंगे सर, और उसी शाम हम लाहौर फतह कर लेंगे। गुड जॉब, एक्सीलेंट। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। जैसा कि आप तमाम लोग जानते हैं, सरहदी हालात काफी नाजुक सूरत इख्तियार कर चुके हैं और दुश्मन का हमला किसी भी वक्त मुतवक्को है। और इसी बात के पेश नजर आज सुबह हमें ब्रिगेड हेडक्वार्टर की तरफ से यह हुक्म मिल चुका है कि हम जाके अपनी डिफाई पोजीशनों में पोजीशन संभाल लें। तो सबसे पहले मॉडल अरशद, एक्सप्लेन द मॉडल। मे स्टार्ट सर प्लीज। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शुमाल की सिमत तीर से जाहिर है। मॉडल पर एक स्क्वायर जमीन पर 1000 गज के बराबर है। हमारी जिम्मेदारी का इलाका पंजाब का मैदानी इलाका है। इसमें बहुत सारी फसलें और छोटे छोटे गांव हैं जो कि छुपाओ और तलबीज में मददगार साबित होते हैं। इस इलाके में दो बड़ी रुकावटें नहर बीआरबी और हुडेरा ड्रेन हैं। इसके अलावा कई छोटे नदी नाले और नहरें हैं जो कि मूवमेंट में मुश्किलात पैदा करती हैं। इस इलाके में एक बड़ी सड़क खालरा, हुडियारा, बरकी और लाहौर को आपस में मिलाती है। इसके अलावा कई छोटे ट्रैक्स हैं जो कि मुख्तलिफ गांवों को आपस में मिलाते हैं। हमारे इलाके में मशहूर गांव हुडियारा, बरकी, पदरी और लाहौर शहर हैं। That's all, sir. Okay, thank you. मॉडल में किसी को कोई शक? Okay. तो सबसे पहले मैं आता हूं बटालियन डिप्लॉयमेंट की तरफ। बटालियन का जिम्मेदारी का इलाका बरकी पुल शामिल से पदरी पुल शामिल तक होगा। बटालियन दो कंपनियों आगे की सूरत में डिप्लॉय की जाएगी। अल्फा दाएं और आगे, ब्रेवो बाएं और आगे, चार्ली ब्रेवो के पीछे और डेल्टा अल्फा के पीछे दाएं। अल्फा कंपनी भट्टी। सर, आई एम गिविंग यू अ वेरी इंपॉर्टेंट टास्क। यू हैव टू गार्ड द मोस्ट सेंसिटिव फ्लैंक। आपने हर हालत में रोड बरकी लाहौर का दिफा करना है। सर, बटी आपकी कंपनी बरकी पुल शामिल से 25 आर ना शामिल तक के इलाके में दिफाई पोजीशन लेगी बीआरबी के होम बैंक पर। सर, मैं फिर दोहराता हूं, बीआरबी के होम बैंक पर। मगर पहले मरहले में आपकी दो प्लटूने बरकी गांव के आगे बटालियन स्क्रीन का काम करेंगी विद ए व्यू टू कॉजिंग मैक्सिमम अट्रिशन टू द एनिमी बिसाइड इंपोजिंग डिले। राइट सर। और हुक्म मिलने पर आप फिर वापस अपनी डिफाई पोजीशन में आ जाएंगे। सर, ब्रेवो कंपनी मजीद। सर, आपकी जिम्मेदारी का इलाका 25 आर
शामिल से पदरी पुल शामिल तक। सर चार्ली कंपनी सईद सर आपका इलाका जिम्मेदारी का कब्रिस्तान शामिल से मस्जिद शामिल तक होगा। डेल्टा कंपनी शफकत सर जैसा कि आपको पहले बताया जा चुका है आपने अपनी कंपनी बमै एक प्लटून आरएस के साथ पहले मरहले में ब्रिगेड एडवांस पोजीशन के तौर पर हुडियारा ड्रेन के इलाके में दिफा लेना है और यहां आपने दो काम करने हैं। एक तो दुश्मन को ज्यादा से ज्यादा तबाह करना है जिसमें कि उसको डिले भी होगी और दूसरी अपनी मेन डिफेंसेस अपनी जो दिफाई पोजीशन है उसके मुतालिक दुश्मन को जानने ना देना। राइट सर। यहां से आप वापस अपनी दिफाई पोजीशन पे एकामात मिलने पर आएंगे। राइट सर। डिप्लॉयमेंट में किसी को कोई शक या किसी का कोई सवाल? भट्टी सर चूंकि कल इंपीरियल डिफेंस कॉलेज की टीम आ रही है जिसको आपने कंडक्ट करना है तो आप उसको कंडक्ट कराने के बाद अपनी कंपनी को ज्वाइन करेंगे। आपकी कंपनी यहां से आपका कंपनी ऑफिसर ले जाएगा। ठीक है। राइट सर। ओके जेंटलमैन थैंक यू। सुबह के मुताबिक पलटूने अपनी अपनी दफाई लोकेशन में जाएंगी और आज की रात मुकम्मल दफा की खुदाई होगी। Do you remember Shalima Garden? Our Lord, Lars Garden. Government College, Lahore, huh? Sir, meri badi khwahish hai ki main Government College, Lahore ke oval ground mein baithu. And of course, without passports, without visa. And sir, no enemy, no fight, no resistance. The evening at Lahore Gymkhana, sir. So, सर हम जिस वक्त वहां पहुंचेंगे जाम टकरा के अपनी फतेह का ऐलान करेंगे। एंड सर आई इनवाइट ऑल ऑफ यू एट लाहौर जिमखाना। ओके ओके सी यू एट लाहौर जिमखाना।
अटैक रिपल्स्ड। मैं दोहराता हूं, अटैक रिपल्स्ड। रॉजर आउट। सुनिए, ये बाहर मोर्चा क्यों खोदा जा रहा है? मोर्चे कब खोदे जाते हैं ये तुम जानती हो? आज 6 सितंबर है। हाँ मुझे याद है, इंपीरियल डिफेंस कॉलेज की टीम को विजिट कराना है। वो इंश्योरेंस के कुछ कागजात आए थे, आप जरा देख लीजिएगा। वो इंस्टॉलमेंट पे करनी होगी, किसी को भेज के पे करा देना। आप मुझे ये बताएं कि आपने 2 इंश्योरेंस क्यों ली? इतने सारे पैसे हम कहाँ से देंगे? तो फिक्र ना करो, तनख्वाह से नहीं दूंगा, जर्मन और जैपनीज ट्रांसलेशन से जो पैसे आएंगे उससे अदायगी कर देंगे। आप डरे नहीं, आप घबराए नहीं, हम पाकिस्तानी फौजी हैं, हम पाकिस्तानी हैं। अम्मा देखे, आप इतना परेशान ना हो, हम आपको यहाँ से बाहिफाजत तरीके से लेके जाएंगे। नहीं पुत्र, मैं तुम्हारे कोले रहनी हूँ, मैं तुम्हें रोटी पका के दूंगी, कपड़े दूंगी, पुत्र मैं तुम्हारी खिदमत करूंगी, मैं अपने घर च रहना, मैं जाना नहीं पुत्र किधरे। अम्मा इसका सब इंतजाम है, आप फिक्र ना करें, आप पीछे जाओ, ये घर सलामत रहेगा। जिस मां दे तुहाडे वर्गे जवान पुत्र होणगे उहनां को कमी नहीं हो सकती। पुत्र ऐ मेरी पोतरी है। माँ जी हमारी बहन है ये। अच्छा पुत्र। हाय माँ जी, शाबाश। गुलाम अहमद साहब, अच्छा पुत्र, इनका बाहिफाजत वापस जाने का इंतजाम करें। आ जाओ। अच्छा, लेट्स गो। यस सर, बल्दर अकरम आया लेटर देख। कोई खास बात? जरूरी मैसेज है, अभी पहुंचना है। FDL के लिए सामान तैयार कर दो। ठीक है सर। कोई खतरे की बात तो नहीं? तुम अपना और बच्चों का ख्याल रखना, देर सवेर तो हो ही जाती है, पता नहीं कब आना हो। तमाम सर, ये जगह बुलंदी पर है और हमारा एरिया ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी तरह कवर होता है, विश्व एस्टैब्लिश की होती है, ज्यादा हमें दुश्मन के हाथ पर मदद की जा सके। सुनिए, जफर को जगा दूं? उठा तो नाराज होगा कि मैं भी मिल लेता। नहीं रहने दो, मैं उनसे खत लिख दूंगा कि इमरजेंसी थी लिहाजा बहुत जल्दी जाना पड़ा। खुदा हाफिज। अच्छा भाई नादिर, खुदा हाफिज, घर का ख्याल रखना। ठीक है। अभी गए हैं, उन्होंने तो मुझे कुछ नहीं बताया। जी रेडियो पे आया है। रेडियो पे आया है जी, और एक ड्राइवर भी वहाँ का बॉर्डर से आया है, उसने भी बताया है। वो कह रहा था कि मैं 5 कैदी भी लाया हूँ।
How are you, Rehman? Fine. Captain Anwar, is ever efficient artillery ready for action? Sir. You have selected a good place. Sir. Rehman, let's visit the troops. Right, sir. I'll join you soon. Anwar? अस्सलामु अलैकुम। जीते रहो जीते रहो। बैठो बेटा बैठो। लो तुम मेरे बैग बैठो। जीते रहो बेटा जीते रहो। वो राजा अजीज कहाँ है? वो तो सुबह सवेरे चले गए थे। चले गए थे? लाहौर पर हमला हो गया है बेटी। जी अब्बा जी मुझे मालूम है, नादिर ने मुझे अभी अभी बताया है और शायद मेजर साहब को इसीलिए कॉल किया गया है। अच्छा तो फिर तुम मेरे साथ ला दिए चलो, और ऐसे हालात में मेजर साहब का कुछ पता नहीं कि कब आए। हाँ अब्बा जी आप बैठे तो सही, आप ठीक कहते हैं, मेजर साहब तो पता नहीं कब आते हैं। शायद लाहौर ने उसे इसी मकसद के लिए यहां बुलाया था। पाकिस्तान के बहादुर शेरों, अल्लाह ताला ने हमें सुरखरू होने का एक मौका दिया है। ऐसे मौके जिंदगी में बार बार नहीं मिलते। अर्ज़े पाक की हिफाजत करते हुए अगर हमारी जानें काम आ गईं, हम शहीद कहलाएंगे। फतह याब होके लौटे तो गाजी, दोनों सूरतों में हमारी दुनिया और आखरत समर जाएगी। मेरे बहादुरों, दुश्मन ने अर्ज़े पाक की तरफ बैली आंख उठा कर देखा है, आपने इसे मलिया मेट कर देना है। मेरे अजीज हमवतनों, अस्सलाम वालेकुम। 10 करोड़ पाकिस्तानियों के इम्तिहान का वक्त आ पहुंचा है। दुश्मन ने लाहौर के दिलेर और बहादुर लोगों को सबसे पहले ललकारा है। तारीख में लाहौर के दिलेरों का नाम हमेशा जिंदा रहेगा कि उन्हीं के हाथों दुश्मन का हमेशा के लिए खात्मा भी हुआ। पाकिस्तान के 10 करोड़ अवाम जिनके दिल की धड़कन में ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की सदा गूंज रही है, उस वक्त तक चैन से नहीं बैठेंगे जब तक दुश्मन की तोपे हमेशा के लिए खामोश ना हो जाए। क्या सिचुएशन है सर? डिप्लॉयमेंट कंप्लीट हो गई है। अच्छा कैसे किया सर? रोड के लेफ्ट पे रहमान की पलटून है, ठीक। राइट पे सलमान की पलटून है, ठीक। और सर बरकी की डेप्थ में एक पलटून लगा दी है नजीर साहब की। अच्छा तो टैंकों के लिए क्या किया सर? ये टैंकेबल एरिया है। अच्छा इसको मैंने प्रॉपरली माइन करा दिया, ठीक। सर आई एम कॉन्फिडेंट कि अभी डिफेंस जो है वो बिल्कुल ठीक है। अच्छा शाबाश। ओके
ਸਟੈਂਡ ਦੀ ਚਾਰੇ ਚਾਰੇ ਜੀ ਟਾਰਗੇਟ ਨਿਊ ਡਿਵਾਈਸ ਸਟੈਂਡ ਦੀ ਐਕਸਲੈਂਟ ਅਨਵਰ ਐਕਸਲੈਂਟ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰ ਗੁੱਡ ਜੌਬ ਡਨ ਓ ਦੈਟਸ ਗ੍ਰੇਟ ਵੈਲ ਡਨ ਸਰ ਜਵਾਨੋ ਕੋ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਤੇਰਾ ਮੇਰੀ ਤਰਫ ਸੇ ਰਾਈਟ ਸਰ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਸਰ ਸ਼ੇਰੋ ਹਮਨੇ ਦੁਸ਼ਮਨ ਕੀ ਕਮਰ ਤੋੜ ਦੀ ਹੈ ਅਬ ਉਸੇ ਜੁਰਤ ਨਹੀਂ ਹੋਗੀ ਕਿ ਆਪ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਸਕੇ ਹਮ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਬਿਨ ਕਾਸਿਮ ਔਰ ਸਲਾਹਉਦੀਨ ਅਯੂਬੀ ਕੀ ਤਾਰੀਖ ਦੁਹਰਾਏਂਗੇ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਸਰ ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ ਬੱਟੀ ਕਿਆ ਹਾਲ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ ਸਰ ਬ੍ਰਿਗੇਡ ਕਮਾਂਡਰ ਮੁਝੇ ਅਭੀ ਮਿਲੇ ਥੇ ਬਰਕੀ ਬ੍ਰਿਜ ਪਰ ਤੋ ਉਨ੍ਹੋਨੇ ਕਹਾ ਕਿ ਜੋ ਬਰਕੀ ਬ੍ਰਿਜ ਹੈ ਨਾ ਦਿਸ ਸ਼ੁਡ ਬੀ ਡਿਮੋਲਿਸ਼ਡ ਬਾਈ 10 o'clock ਰਾਈਟ ਸਰ ਪਲਾਨ ਕੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਹਮਨੇ ਆਪਣੀ ਅਗਲੀ ਜੋ ਬੈਟਲ ਹੈ ਵੋ ਬੀਆਰਬੀ ਪਰ ਲੜਨੀ ਹੈ ਜੀ ਸਰ ਸ਼ਫਕਤ ਬਲੋਚ ਕੀ ਜੋ ਕੰਪਨੀ ਹੈ ਵੋ ਵੀ ਹੁਡਿਆਰਾ ਸੇ ਬੀਆਰਬੀ ਪਰ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰਕੇ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਰਾਈਟ ਸਰ ਔਰ ਐਨੀਥਿੰਗ ਐਲਸ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਹਮ ਤੇ ਸਰ ਖਾਣਾ ਖਾ ਲੇ ਰੱਖ ਲਓ ਸਰ ਬਸ ਮੁਸ਼ਾ ਲੈ ਜਾਓ ਭੁੱਖ ਨਹੀਂ ਸੀ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਸਰ ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ ਕਿਆ ਹਾਲ ਹੈ ਠੀਕ ਠਾਕ ਅੱਛਾ ਆਈ ਵਾਜ਼ ਵੰਡਰਿੰਗ ਕਿ ਤੁਮਨੇ 3 ਦਿਨ ਸੇ ਰੈਸਟ ਨਹੀਂ ਕੀਆ ਹੈ ਤੋ ਬਿਹਤਰ ਨਹੀਂ ਹੋਗਾ ਕਿ ਤੁਮ ਪੀਛੇ ਆ ਜਾਓ ਮੈਂ ਅਸਗਰ ਕੋ ਤੁਹਾਡੀ ਜਗ੍ਹਾ ਭੇਜ ਦੇਤਾ ਹੂੰ ਸਰ ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੂੰ ਆਪਕੋ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਕੈਸੀ ਲੱਗ ਰਹੀ ਹੈ ਆਵਾਜ਼ ਤੁਹਾਡੀ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਲੱਗ ਰਹੀ ਹੈ ਮਗਰ ਇਨਸਾਨ ਕੇ ਜਾਗਨੇ ਕੀ ਕੋਈ ਲਿਮਿਟ ਹੋਤੀ ਹੈ ਜੀ ਸਰ ਪੀਛੇ ਆਨਾ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਮੇਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਬਿਹਤਰ ਹੋਗਾ ਸਰ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਟੈਂਸ But actually, I am well acquainted with enemy tactics. And sir, I have started enjoying it. Okay, if you are so determined, then stay put. God be with you. Thank you, sir. Assalamu alaikum. Khuda hafiz. What the hell is going on in front of Barki? Tum 3 din se wahi ke wahi puri brigade ke saath ruke hue ho. Sir, Barki se hame resistance mil rahi hai. I suggest let's go for massive attack. Dushman ki defense line ko todna hai at any cost. Anwar tanks. Engage them. Right.
माइक आ गए। आपके सामने एनिमी कंसंट्रेट कर रहा है, इसको एंगेज करो। दुश्मन तरफ से शदीद बमबारमेंट हो रही है सर, जो रेजिस्टेंस हमें इधर से मेरी इसका पहले तो अंदाजा नहीं सर, ये बरकी तरफ से एनिमी शदीद बमबारमेंट कर रहा है सर, प्लीज आप भी नीचे बैठे सर। तो क्या है इधर, दुश्मन की कितनी फौज है इधर सर, बरकी का रजिस्टर किया हुआ है, बरकी हमारे और लाहौर के दरमियान में रुकावट बना हुआ है। हाँ भाई इकरम, क्या लाए? सर आज मैं आपके लिए खास नाश्ता लेकर आया, पूरियां लाया सर। अच्छा भाई, हमें याद तो ना डालो, हम पिकनिक पे नहीं आए। सर आपको पता है लौरिया आपके लिए क्या क्या भेज रहे हैं, रोजाना सैकड़ों देके लेकर आते हैं वहां पर। अच्छा लाओ फिर सर। सब जवानों के लिए भी लाए हो ना? सर फिलहाल तो आपके लिए लाया हूँ, कल सबके लिए लाऊंगा सर। अच्छा चलो फिर कल सबके साथ ही खाएंगे, जो नाश्ता सब जवानों के लिए लाए हो ना वही मुझे भेज दो। What's wrong with you? सर दुश्मन का आर्टिलरी फायर बहुत एक्यूरेट और इफेक्टिव है सर। तुम्हारे सामने बरकी में एक दुश्मन की कंपनी है जिस पर तुम अब तक कब्जा नहीं कर सके। नहीं सर, बरकी में एक कंपनी नहीं सर, पूरी दुश्मन की बटालियन लगी हुई है सर। ठीक है, अगर तुम बरकी पर कब्जा नहीं कर सकते तो मैं ब्रिगेड अटैक लॉन्च करता हूँ। मेन डिफेंस बीआरबी से आगे इस इलाके बरकी में अल्लाह ताला के फजलो करम से हमारा टास्क मुकम्मल हो गया। अब जैसे कि सीओ साहब हमें बहुत पहले ही इस बात की इजाजत दे चुके हैं, हम यहां से अपनी मेन दिफाई पोजीशन पर चले जाएंगे। आप लोग इसकी तैयारी कर लें और गैर जरूरी सामान और जख्मी पीछे भेज दें। कोई शक? ओके।
साहब तमाम पलटूने मूव कर चुकी हैं। यस सर। और सामान सारा चला गया? यस सर। चलो हम भी चलें, लेकिन ख्याल करना है इस इलाके में दुश्मन काफी फैल चुका है, एहतियात से चलना है। राइट सर। चलो चार्ली पापा 501 पर वन राउंड गन फायर कराओ। व्हाट? जोशी इज डेड। शिबास क्या बात है? बस सर आनंद जैसा साहब शहीद हो गए। शहीद हो गए? नहीं नहीं वो जख्मी हुए होंगे। तुम चलो मैं देखता हूं। नहीं नहीं सर मैं ठीक हूँ, पहले उसको।
वेलकम सर, वेल डन सर, वेरी वेल डन, थैंक यू सर। आपने भी हमारी तोकवात से बढ़कर भी दुश्मन को रोके रखा है, और ना सिर्फ रोके रखा बल्कि उसको भारी नुकसान भी पहुंचाया। ये सब अल्लाह के करम की बदौलत पॉसिबल हुआ। मुनीर सर, मेरी ये हांगकांग की निशानी अंगूठी ये मेरे घर पहुंचा देना। सर, सर आपके घर? बस फिर बात करें। राइट, आइए। हेलो हेलो मुनीर, हाउ आर यू? फाइन सर, थैंक यू सर। सर, सी यू एस कॉल्ड कॉन्फ्रेंस ऑफ कंपनी कमांडर सर। बटालियन हेडक्वार्टर सर, आप भी आ जाइए सर, बटालियन हेडक्वार्टर में सर। अच्छा, जस्ट रीचिंग। राइट सर, अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम सर, मैं बटालियन हेडक्वार्टर जा रहा हूँ, सीओ कॉन्फ्रेंस है सर। आई बी बैक सून। Assalamualaikum sir. Waalaikum salam. क्या हाल है सर? Fine. How are you, Munir? Fine sir. Thank you sir. Assalamualaikum sir. Waalaikum salam. Arshad, how are you? Very fine sir. Conference किधर है? Sir, CEO is waiting for you. Assalamualaikum sir. Waalaikum assalam. Welcome Batti. क्या हाल है? Fine sir. ठीक ठाक हो? जी. बैठो शाबाश. कंपनी कैसी अभी? बिल्कुल ठीक sir. मुराल शाह जामन। अच्छा बटी, मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आपने और आपकी कंपनी ने पिछले 5 दिनों में दुश्मन का बड़ी पेचीदगी से मुकाबला किया और उसको बहुत नुकसान पहुंचाया, डिस्पाइट द फैक्ट दैट अवर फ्लैंक्स वर एक्सपोज्ड। सर, ये सब कुछ अल्लाह ताला के करम और मेहरबानी और जवानों के बुलंद हौसलों से मुमकिन हुआ। सर, हमें जो टास्क दिया गया था अल्लाह ताला ने उसे पूरा करने की तौफीक दी। और जिस रात आपकी कंपनी पर हमला हुआ है उसी रात ब्रिगेड ने, आपको पता होगा कि चार्ली और डेल्टा कंपनी हमसे ले ली थी, एंड दे आर स्टिल विद देम। सर, हमें खुदा के सिवा किसी की मदद की जरूरत नहीं। सर, जब तक मैं लड़ सकता हूँ लड़ूंगा और दुश्मन को रोके रखूंगा। आई टेल यू, ये जो आपको यहाँ हमने बुलाया है कि यहाँ कॉन्फ्रेंस है, वो तो इनफेक्ट एक बहाना थी। असल मकसद ये था कि आपको यहाँ बुलाकर थोड़ा बहुत रेस्ट लिया जाए। सर, आई एम थैंकफुल टू यू। सर, मुझे मेरे साथियों में रहने दें, मैं यहाँ आराम से नहीं रह सकूंगा। बटी, आपका जज्बा काबिल कदर है, लेकिन फिर भी मैं चाहूंगा कि आप कुछ देर रेस्ट कर लें। सर, मुझे अब जाने दें। आई थिंक यू बेटर टेक सम रेस्ट। राइट सर। खिताए लाहौर तेरे जानसारों को सलाम, खिताए लाहौर तेरे जानसारों को सलाम, शहरियों को, गाजियों को, शह सवारों को सलाम, शहरियों को, गाजियों को, शह सवारों को सलाम, खिताए लाहौर तेरे जानसारों को सलाम। खिताए लाहौर क्या रुतबा है तेरी खाक का, स्टालिनग्राद से सरजमीले पाक का। अच्छा, ओके। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम। हाँ बेटी, कैसे आना होगा? सर, मुझे जाने की इजाजत नहीं, अगर मैं यहाँ रहा तो मेरे साथियों की हिम्मत टूट जाए। लेकिन बेटी, फिर भी मैं चाह रहा था कि तुम कुछ देर आराम कर लेते। सर, अब तो फतह तक जंग ही मेरी जिंदगी है। आप देखेंगे कि बीआरबी दुश्मन का कब्रिस्तान साबित होगी। मैं अभी ब्रिगेड क्वार्टर जा रहा हूँ,
और कोशिश करूँगा कि वहाँ से अपनी एक कंपनी मैं रिलीज करा लूँ। वैसे भी ब्रिगेड कमांडर ने प्रॉमिस किया है कि वो आज हमें एक टैंक ट्रूप दे देंगे और होपफुली वो आज रात तक आपकी पोजीशन पे पहुंच जाएगा। थैंक यू सर। ओके बटी, गॉड ब्लेस यू। मुनीर सर, मैंने दिलशाद को 600 रुपए और कुछ लेटर्स दिए सर, तो लेटर्स पोस्ट करा दें। राइट सर। और पैसे घर भिजवा दें। राइट सर। ठीक है सर। और एक नंबर नोट करें सर, 5 4 5 4 9 7 9 7 0 0। मेरी शहादत की सूरत में सबसे पहले इस नंबर पे इत्तला करें। राइट सर। सर सर ये अपनी अंगूठी वापस रख लें। ये क्या? सर ये इसलिए कि हम दोनों एक ही मंजिल के मुसाफिर हैं, ना जाने किसके नसीब में पहले शहादत आ जाए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह ताला ने नजर मोहम्मद को शहादत का अजीम मर्तबा दिया। स्ट्रेचर लाइन। जैसा कि आपको आपके मिशन के बारे में तफसीली ब्रीफिंग दी जा चुकी है, उसके मुताबिक अभी आप हमारी जिम्मेदारी के इलाके बरकी गांव में जाएंगे। वहां पर दुश्मन ने बहुत ज्यादा पेट्रोलिंग की है, उधर आप उस पर नजर रखेंगे और कोशिश करें कि वहां से कोई जंगी कैदी मिल सके तो उसको पीछे ले आए। ठीक है? कोई शक? कोई शक। शाबाश, अभी आप रवाना हो जाएं।